कहाँ से आए हो भाई साहब? भाई मैं घर तो क्या प्रॉब्लम हुई थी? भाई मैं गोटा दुखा था कितने दिन से? वो परसों था। अच्छा, तो यहाँ का कैसे पता चला? फिर तो ये भाई ने बताई थी। अच्छा, हाँ इसके थ्रू में तब कितना आराम हो? ये से आराम भाई मैं मतलब दुखा तो सह पर आराम से ही। सही आराम। हाँ तो भाई आपने सुना इस भाई का घुटने में दर्द था 3-4 दिन तक, ये अब हमारे पास आए हैं तो इस तरह का ट्रीटमेंट किया अब हमने, अभी आराम बता रहे हैं। चलने फिरने में कोई प्रॉब्लम है भैया? ना भाई। तो भाई देखो, इस भाई के घुटने में दर्द है और घुटना निकला हुआ था। घुटना निकलने की वजह से इनको दर्द शुरू हुआ था। अब घुटने का इलाज कर दिया हमने। घुटना चढ़ने के बाद जब ये अपनी लोकेशन पर चला जाता है बंदे का, तो बिल्कुल दर्द खत्म हो जाता है। बस इतना एक काम होता है घुटना को कि अपनी जगह पे सेट करना होता है। अभी ये सेट कर दिया हमने। घुटना जब अपनी जगह पे चला जाता है तो बंदे को चलने फिरने में उठने बैठने में कोई तकलीफ नहीं रहती। देखो मोड़ के दिखा रहा है अच्छे से। अब बिल्कुल सीधा हो जाएगा, मुड़ भी जाएगा ये। पहले प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था मुड़ने में और चलने में। तो इसका जो घुटना था डिसलोकेशन हो रहा था। डिसलोकेट होने की वजह से ही चलने फिरने में दिक्कत थी इनको। अब ये बिल्कुल हमने सेट कर दिया, देखो बैठ कर दिखा दिया इसने। और अब ये चल फिर के दिखाएगा, देखो चलने फिरने में भी कोई दिक्कत नहीं। तो घुटना निकल जाता है तो भाई मेडिकल के चक्कर न काटें, अपने देसी इलाज करवाएं। देखो ये खुद बताएगा अभी इसको कितना आराम लगा है और कितना नहीं लगा है। तो भाई आप हमारी वीडियो को लाइक किया करो, चैनल को सब्सक्राइब किया करो, वीडियो को शेयर जरूर किया करो भाई। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। खुद सुनो क्या बोल रहे हैं आप ये। कहाँ से आए हो भाई साहब? भाई मैं घर तो क्या प्रॉब्लम हुई थी? भाई मैं गोटा दुखा था कितने दिन से? वो परसों था। अच्छा, तो यहाँ का कैसे पता चला? फिर तो ये भाई ने बताई थी। अच्छा, हाँ इसके थ्रू में तब कितना आराम हो? ये से आराम भाई मैं मतलब दुखा तो सह पर आराम से ही। सही आराम। हाँ तो भाई आपने सुना इस भाई का घुटने में दर्द था 3-4 दिन तक, ये अब हमारे पास आए हैं तो इस तरह का ट्रीटमेंट किया अब हमने, अभी आराम बता रहे हैं। चलने फिरने में कोई प्रॉब्लम है भैया? ना भाई।